हाय गाइस, ये एक बहुत ही सिंपल सी कफ एंड कोल्ड की होम रेमेडी है। इसके लिए हमें चाहिए अजवाइन, मुलेठी, 1 गिलास पानी। सबसे पहले पैन में 1 गिलास पानी डालेंगे, उसके बाद मुलेठी और अजवाइन को डालेंगे। अब इसे एक बॉईल आने तक हाई फ्लेम पे पकाएंगे। जैसे ही एक बॉईल आ जाए इसे लो फ्लेम पे रख देंगे 5 मिनट के लिए। इसे थोड़ा सा ठंडा करके गुनगुना पीना है।